मेरे शॉप में आज मेरे साथ जॉनी भाई भी खड़े हैं। बारिश का माहौल बन रहा है, बारिश आने का है, बारिश आ रहा है कल का, बारिश जोर हो गया है। It's raining। क्या हम क्या कह रहे हैं? न तो हम कल सुबह आराम से आ रहे हैं ना, हाँ? कल सुबह आते आराम से। चलो फिर दूसरा काम में फंसा देंगे।